ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੋਚ ਰਹੇ ਆ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦਾ ਉੱਤਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੀ ਆਤਮਾ ਦੁਆਰਾ। ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਸੋਚ ਰਹੇ ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਦਾ ਉੱਤਰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣ ਰਹੀ, ਮੇਰੇ ਕਰਜ਼ੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖਤਮ ਹੋ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਰਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖੁੱਲ ਰਹੇ, ਮੇਰੇ ਬੋਝ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੋਂ ਉੱਤੋਂ ਉੱਤਰ ਰਹੇ, ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੇਰਾ ਪੜੋਸੀ ਚੰਗਾ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਮੀ ਆ? ਕੀ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਮੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ? ਕੀ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਅਮੀਰ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਗਰੀਬ ਨੂੰ ਘੱਟ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ? ਨਹੀਂ, ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਉਹ ਸਭ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਸਭ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ, ਧਰਮੀ ਔਰ ਪਾਪੀ ਦੋਨਾਂ 'ਤੇ ਸੂਰਜ ਉਦੇ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਧਰਮੀ ਆ ਬੰਦਾ, ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਪਾਪੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਸੂਰਜ ਦਿੰਦਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਉਮੀਦ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ ਸੁਣੋ ਯਹੋਵਾ ਕਾ ਹੱਥ ਐਸਾ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ। ਕਈ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਨਾ ਪ੍ਰਭੂ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚੰਗਿਆਈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਣ ਰਹੀ। ਅੱਜ ਸੁਣ ਲਓ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਚਨ ਆ, ਮੈਂ ਚੰਗਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਆਸ਼ਿਸ਼ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਦਲ ਰਿਹਾ, ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਵੀ ਕਰਦਾ, ਰੋਜ਼ੇ ਵੀ ਰੱਖਦਾ, ਬੀਜ ਵੀ ਬੋਨਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚਮਤਕਾਰ ਹੁੰਦਾ? ਤਾਂ ਸੁਣੋ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੁਣ ਯਹੋਵਾ ਕਾ ਹੱਥ ਐਸਾ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਉਧਾਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਕਹਿੰਦਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਹੱਥ ਇੰਨਾ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉਧਾਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ। ਉਧਾਰ ਮਤਲਬ ਚੰਗਿਆਈ, ਆਸ਼ੀਸ਼ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਚੰਗਿਆਈ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੁਟਕਾਰਾ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ ਦੁਸ਼ਟ ਆਤਮਾ ਤੋਂ। ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਇੰਨਾ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਉਧਾਰ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਲਾਤ ਨਾ ਬਦਲ ਸਕੇ। ਪਰੰਤੂ ਤੁਹਾਰੇ ਅਧਰਮ ਕੇ ਕਾਮੋ ਕੇ ਕਾਰਨ ਤੁਹਾਰੇ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਕਾ ਸੇ ਅਲਗ ਕਰ ਦਿਆ ਹੈ। ਪਰੰਤੂ ਤੁਹਾਡੇ ਅਧਰਮ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਪ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਅਲਗ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਹਾਲੇ ਲੋਹੀ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਿਰ ਪਾਪ ਦੇ ਕਾਰਨ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਲੱਗ ਗਿਆ, ਔਰ ਤੁਹਾਰੇ ਪਾਪੋ ਕੇ ਕਾਰਨ ਉਸਕਾ ਮੂੰਹ ਐਸਾ ਛਿਪ ਗਿਆ, ਵੈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਤਾ। ਸੁਣ ਗਿਓ? ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ ਉਹ? ਨੰਬਰ ਇੱਕ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਅਧਰਮ ਦੇ ਕੰਮਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਪ ਹੋਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦਾ, ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਛਿਪਿਆ ਹੋਇਆ ਆ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਆ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਛਿਪਿਆ ਹੋਇਆ ਆ। ਜਦ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਦਇਆ ਨਹੀਂ ਮੰਗੂਗੇ। ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਦਾਂ ਪਾਪਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ, ਇੱਕ ਬਾਪ ਦੇ ਦੋ ਪੁੱਤਰ ਸੀਗੇ, ਉਡਾਊ ਪੁੱਤਰ ਜੋ ਆਪਾਂ ਬਾਈਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਛੋਟਾ। ਛੋਟੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੇ ਬਾਪੂ ਡੈਡੀ ਮੇਰੀ ਜਾਇਦਾਦ ਦਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੱਕ ਮੇਰਾ ਬਣਦਾ ਆ ਮੈਨੂੰ ਦੇ, ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਰ ਜਾਣਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਲਿਖਣਾ ਕੁਛ ਬਣਨਾ ਆ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਗਾਉਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਬਣਦਾ ਹਿੱਸਾ ਦੇ ਦੇ, ਅਤੇ ਬਾਪ ਨੇ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਬਣਦਾ ਹਿੱਸਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ। ਉਹਨੇ ਲਿਆ ਆਪਣਾ ਪੈਸਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਅਤੇ ਸ਼ਹਿਰ ਨੂੰ ਚਲ ਗਿਆ, ਸ਼ਹਿਰ ਚਲ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਡਾ ਦਿੱਤਾ, ਵਿਵਚਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾ ਦਿੱਤਾ, ਲੜਕੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਡਾ ਦਿੱਤਾ, ਪੱਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਕਦੇ ਜੂਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਖਤਮ ਕਰ ਲਿਆ। ਜਦੋਂ ਉਹਦਾ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਦੇਖਿਆ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਖਾਣ ਲਈ ਵੀ ਹੁਣ ਰੋਟੀ ਨਹੀਂ ਆ, ਉਹ ਕੰਮ ਲੱਭਣ ਲੱਗਾ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਮ ਦੇ ਦਿਓ, ਕੰਮ ਦੇ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਕੰਮ ਮਿਲਿਆ ਉਹਨੂੰ ਸੂਰ ਚਰਾਉਣ ਦਾ, ਜਦੋਂ ਸੂਰ ਚਰਾ ਰਿਹਾ ਸੂਰਾਂ ਨੂੰ ਖਾਣਾ ਮਿਲਿਆ, ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਖ ਲੱਗਦੀ ਆ ਔਰ ਕੀ ਆ ਸੂਰਾਂ ਦਾ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸੂਰ ਕਿੰਨਾ ਗੰਦ ਗੁੰਦ ਖਾਂਦੇ ਆ, ਬਚਿਆ ਬੁਚਿਆ ਖਾਣਾ ਕਿਤੇ ਸਿੱਟਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਖਾਣ ਲੱਗਾ, ਉਹਦੇ ਵਾਲ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ ਹੋ ਗਏ, ਦਾੜੀ ਲੰਬੇ ਲੰਬੇ, ਪੂਰਾ ਪਾਗਲਾ ਵਾਂਗੂ ਬਣ ਗਿਆ, ਬੁੱਧੀ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਪਰ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਖਾਣ ਲਈ ਮਰ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਨੌਕਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅੱਛਾ ਖਾਣਾ ਮਿਲਦਾ ਆ, ਵਧੀਆ ਖਾਣਾ ਮਿਲਦਾ ਆ, ਨੌਕਰ ਵੀ ਵਧੀਆ ਖਾਣਾ ਖਾਂਦੇ ਆ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਯੋਗ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਪਿਤਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਹਾਵਾਂ, ਇੰਨਾ ਯੋਗ ਤਾਂ ਹੈ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹਦਾ ਪੁੱਤਰ ਕਹਾਵਾਂ, ਜੋ ਮੈਂ ਕੀਤਾ ਆਪਣੇ ਬਾਪ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਆ ਗਿਆ, ਯਾਸੀ ਕੀਤੀ ਇੱਥੇ, ਪਾਪ ਕੀਤੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਉਹਦੀ ਲਿਖਿਆ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਆਪੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ। ਇਸ ਲਈ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਨੌਜਵਾਨ ਲੜਕੇ ਵਿਵਚਾਰ 'ਚ ਚੱਲ ਰਹੇ, ਲੜਕੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਨਸ਼ੇ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਲੁੱਟਮਾਰ ਕਰ ਰਹੇ, ਚੋਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਰਿਜ਼ਲਟ ਆਉਣਾ, ਉਹਦੀ ਬਾਂਹ ਖੜ ਜਾਣੀ, ਉਹਦੀ ਲੱਤ ਖੜ ਜਾਣੀ, ਅੱਖ ਨੇ ਦਿਖਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਜਦੋਂ ਉੱਤੇ ਕਾਲਾ ਪੀਲੀਆ ਆ ਜਾਣਾ, ਜਦੋਂ HIV ਹੋ ਜਾਣਾ ਆ, ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਵਿਪੱਤੀ ਉਹਨਾਂ ਉੱਤੇ ਆਉਣੀ ਆ, ਬੁਰੇ ਕੰਮ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਬਾਈਬਲ ਜੀ ਕਿਹਾ ਫੁਰਤੀ ਨਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਆਉਣੀ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ, ਫਿਰ ਅਚਾਨਕ ਹੀ ਆਏਗੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਆ, ਅੱਜ ਫੋਨ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਤੁਸੀਂ ਲੱਗੇ ਆ, ਫੋਨ ਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਨਾਈਟ 2-3 ਘੰਟੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਦੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਦੋਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਣਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ 2-3 ਸਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇੱਦੀ ਫੋਨ ਨੂੰ ਚਲਾਉਣਾ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਮੈਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਧੁੰਦਲਾ ਕਿਉਂ ਦਿਖ ਰਿਹਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਹ ਲੈਟਰ, ਮੇਰੇ ਕੋਈ ਪੜ੍ਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ ਆਫਿਸ਼ੀਅਲੀ ਵਰਕ ਦਾ ਕੋਈ ਪੇਪਰ, ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਕੋਲ ਜਾਓਗੇ, ਡਾਕਟਰ ਬੋਲੇਗਾ 2 ਨੰਬਰ ਦਾ 3 ਨੰਬਰ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਲੱਗੇਗਾ ਤੇਰੇ, ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਤਾਂ ਰਿਜ਼ਲਟ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਦਾ, ਪਰ ਦਿਖਿਆ ਕਦੋਂ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਇਆ ਉਹਨੂੰ। ਹਾਲੇ ਲੋਈ ਆ, ਇਸ ਲਈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਜਦੋਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਉਂਦੇ ਆ, ਉਦੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਫਿਰ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਲ ਟਿਕਾਣੇ ਨਹੀਂ ਆ, ਸਮਝ ਤੁਹਾਡੀ ਬੰਦ ਹੋਈ ਆ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਜਦੋਂ ਦੁੱਖ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਉਣਾ ਤੁਸੀਂ ਭੱਜੇ ਆਉਣਾ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਆ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਚਰਚ ਆ ਕੇ ਮੁੜ ਜਾਓਗੇ, ਲੈ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ, ਲੈ ਅਯਾਸ਼ੀ ਵਾਲਾ ਜੀਵਨ ਵਧੀਆ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਜਦੋਂ ਉਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਰਮੇਸ਼ੁਰ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਚਰਚ ਆਉਣਾ ਬੰਦ ਕਰਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਡਰਾਵੇ ਨਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਧੰਕ
और तुम मुड़ के आ रहे हैं परमेश्वर दे भी मैं खोल जान योग नहीं है हूँ। जो अपने आप दे विच आया लिखिया उन्हें कि मैं अपने पिता को वापस जावगा, पिता को वापस गया, किन्ने दिन का सफ़र करके अते पिता को पहुँच रहा है। पिता ने लिखिया दूरों देखिया अते उन्हें किया वो सोचता मैं नौकर बन जाऊँगा, पिता ने देखिया दूरों देखिया भज के उहदे कोल गया, कहिंदा ओए पार्टी करो, अंगूठी इहदी वापस लियाओ, बस्तर वापस लियाओ, मेरा बच्चा खो गया सी अज वापस आ गया है। हालेलुया, अज परमेश्वर भी ताडा इंतजार कर रहा है उस उड़ाऊ पुत्र दे बाप दी तरह कि मेरा बेटा मेरे को दूर होया, कदों मेरा बेटा मन फिराऊगा, अपने आप दे विच समझ दे विच आऊगा और मेरे करीब आऊगा और मैं अपने आप नूं उहदे उत्ते प्रगट करा। हालेलुया, और उहदे विच गवाही बनावा और मेरे नाम की महिमा होवे। हालेलुया, अते वो पुत्र उहदे कोल गया अते बाप ने उहनूं गले लगाया, उन्हें सोचा मैं नौकर बन लूंगा, पर बाप ने उन्होंने उदा अधिकार दिता। हालेलुया, उन्होंने गले लगाया, उन्होंने प्यार दिता। हालेलुया, इसलिए परमेश्वर भी थोड़ी जिंदगी दे विच अज तुहानू इको चीज़ होने की लोड़ है, थानू नम्र हो। तू सोचते पता नहीं मैं किड़ल है, मैं पता नहीं पहला, कई लोग अपना दसते हैं मैं पहला प्रभु तो पहला मैं लड़ता सी झगड़ता कुतल किते आ किते तुसी को तो बहुत व्डे नहीं सी, याद रखो हुण मैं प्रभु दे विच आ चुका है, तुसी व्डे तो हुण होए आ, राजां दे राजा प्रभुआं दे प्रभुआं दे बेटे बन चुके हैं। हालेलुया, अपनी पहली ताकत सुनाने की थानू लोड़ नहीं है। हालेलुया, अते की आ उस तो बाद उन्हें गले लगाया। इसे तरह जो तुम परमेश्वर दे कोल आंदे आ जब तक तुम दीन नहीं होंगे नम्र नहीं होंगे, तुम पता नहीं लगता मैं चर्च आके पता नहीं किहड़ा परमेश्वर ते एहसान कर दिता, तो इसे लिए तुम चंगे नहीं हो रहे। थानू दीन होना चाहिए, मैं दुख दे विच सी, पाप दे विच सी, मैं लड़कियां नाल गल्लां करदी हुंदी सी, मैं व्यविचार दे विच सी, मैं लड़कियां नाल गल्लां करदा हुंदा सीगा, मैं नशे करदा हुंदा सी, मम्मी पापा नूं कुटदा हुंदा सी, घरों अपने कढ़ दिता सी, अपनी पत्नी दे कारण अपने माता पिता नूं मैं घरों कढ़ दिता सी, मैं बहुत सारे पाप किए आ, बहुत सारे लोगों को 2-2, 3-3 लाख लोगों को लुटिया मैं, अते की आ हुण मैं इतने योग नहीं हाँ कि मैं परमेश्वर के कोल आवां। हे परमेश्वर मैं बहुत पाप किए आ, हे परमेश्वर अज मैनू अपने गले लगा लाए, पाप के कारण बहुत वड्डे रोग दुख मेरी जिंदगी दे विच आ, मेरी मैरिज नहीं हो रही, मेरी वाइफ दे बच्चा नहीं हो रहा, मेरा काम नहीं सैट हो रहा, मेरे उत्ते कर्जा बधी जा रहा, परमेश्वर हुण मैं माफ़ी मंगदा, अज मैं जीवन तैनू दूंगा, बपतिस्मा लूंगा, अज तो मैं अपनी जिंदगी तेरे नूं दे दूंगा, परमेश्वर मेरे पापा नूं माफ़ करके मैनू अपने गले लगा ला, तां उह दया करेगा तुहाडे उत्ते यीशु मसीह दे नाम दे विच। यह है सही तरीका परमेश्वर के सामने आन का, यह है सही तरीका। लै मैनू तो 6 महीने हो गए मेरा बच्चा तो चलन नहीं लगा, कोई फायदा नहीं चर्च जान का, तुसी चंगियाई ले कदे भी चर्च ना आओ, मेरी गल सुनो, चंगियाई ले आशीष ले बरकत ले कदे चर्च ना आओ, परमेश्वर नू प्राप्त करने ले चर्च आओ। हालेलुया, अगर उन्हें तुहानू चंगियाई नहीं दी मतलब यह नहीं हो परमेश्वर नहीं आओ महान नहीं है, वह चंगा आ भला आ। 2019 साल पहला जो चमत्कार करता सी अज भी उहदे नाम दे विच उन्ना चमत्कार हुंदा, केवल तुहानू बिलीव करन दी लोड़ है। हालेलुया, केवल विश्वास लैके आउण दी लोड़ है, चमत्कार होवेगा उहदे नाम दे विच, अज नहीं तां कल नहीं तां परसों चमत्कार होएगा। हालेलुया, इह ना सोचो उस समय चमत्कार हुंदे सीगे, पर बाइबल दे विच लिखिया यीशु मसीह कल अज और जुगा जुग एक सा है, जो उदों कर रहा सी उदों ही अज कर रहा, कहिंदा अज उस तों भी वड्डे काम होणगे यीशु मसीह दे नाम च। केवल अपने विश्वास दे विच वधन दी लोड़ आ, क्योंकि कल अज और जुगा जुग एक सा है, वह बदलता नहीं है। हालेलुया, तो इसलिए अज कंप्लेंट करना बंद करो, दीन हो जाओ परमेश्वर के सामने, इसलिए उहदा हाथ छिपिया होया, इसलिए तुहाडा उद्धार नहीं कर रहा इस, क्योंकि तुहाडे पापां दे कारण उहदा मन फिरिया होया। सोचो गलती तुसीं कीती परमेश्वर तो दूर तुसीं होए, मनाण परमेश्वर आवे तुहानू। लोग इंतजार करते जो पाप च गिर जाते ना, वो सोचते मेरे ते कोई दया हो जाए प्रभु, एक मैं भरपूरी जी आ जाए, कोई बंदगी जावा प्रभु का दास हाथ रखे, फिर तो मेरा मन नवा हो जाए जो दोषी ठहरा है। गलती तू की हो, प्रभु तेरे लिए कुछ करे, वो हमेशा पाप के डिगे रहेंगे जो लोग इस चीज़ की वेट करते हैं। पर जोड़ा लोग सोचते हैं मेरे तो फिर ब्लू फिल्म देखोगी, मेरे तो फिर पाप हो गया, वो क्यों करते हैं पर मेरे को फिर मैं टुटिया हुआ है, अतो कोई कोई वर्शिप सुनते हैं आराधना सुनते हैं और उनका मन होंगे मैंने परमेश्वर का फिल्म उड़ा, वो मुड़ते हैं परमेश्वर एक बार फिर माफ कर दे, परमेश्वर तुम्हें क्या धर्मी 7 बार भी गिरे तो उन्होंने उठाना है, परमेश्वर तुम्हें क्या मैं तेरे पापा नूं फिर याद करा ना करांगा, अपनी पिठ पिछे फेंक देवगा, परमेश्वर मेरे पापा नूं माफ कर पिता, अगे तो मेरे से दया कर, मैं फिर तो पाप दे विच ना जावा, परमेश्वर मेरे से कृपा कर, मैनू खड़ा कर, जिस तरह दाऊद ने किया परमेश्वर मेरे उत्ते दया कर, मेरे अंदर स्थिर आत्मा नवे सिरे तो उत्पन्न कर, परमेश्वर मेरे अंदर फिर अपनी पवित्र आत्मा मेरे अंदर दे, अते किया दाऊद ने हे परमेश्वर अपने पवित्र आत्मा नूं मेरे तो अलग ना कर, दाऊद ने की किया परमेश्वर अपनी पवित्र आत्मा नूं मेरे तो अलग ना कर। तुसी कह रहे प्रभु मेरे ते बीमारी ना आवे, प्रभु मेरे ते आ ना होवे, प्रभु मेरे कोल आ ना, मेरे को पैसा ना खत्म हो जाए, मेरे तो रोटी ना खत्म हो जाए, मैनूं रहण ले मकान मिल जाए, दाऊद ने की किया परमेश्वर
अपनी पवित्र आत्मा नू मेरे तो अलग ना कर। ताडे लई सब तो कीमती चीज़ पता की आ, परमेश्वर की हजूरी। हालेलुया। किन लई सब तो कीमती चीज़ हजूरी आ, परमेश्वर की। उन्होंने चैन नहीं मिल रहा जब तक वो प्रार्थना ना कर, जब तक उन्होंने प्रेयर लाइफ स्टार्ट ना हो, तुम चैन नहीं मिलता। हालेलुया। इसलिए हालेलुया, उसकी उपस्थिति इतने मौजूद आ, उसकी प्रेजेंस इतने मौजूद आ। हालेलुया। तो अज समझ गए क्यों नहीं थोड़ी वो प्रार्थना सुनता, क्यों नहीं? वह हाथ छोटा नहीं आ, वह परमेश्वर आ, पूरी दुनिया को बनाने वाला। वो तुहाडे कैंसर को खत्म नहीं कर सकता, तुहाडी रसौलियां को गायब नहीं कर सकता, तुहानू 10-15 साल बाद बच्चा दे नहीं सकता। सब कुछ दे सकता है वो। उन्हें तो 100 साल की उम्र च बूढ़े अब्राहम को बच्चा दे दिता। जिते कोक बंद हो गई, पीरियड्स बंद हो गए, उम्र बांझ जिते कहते हो, एज निकल चुकी आ, 100 साल की उम्र च उन्हें पुत्र देता, थानू किदां नहीं दे सकता? केवल थानू प्रेयर करन दी लोड़ आ, केवल थानू अज परमेश्वर दे नाल जुड़न दी लोड़ आ, परमेश्वर नू एक लफ्ज़ कहन दी लोड़ आ जिहदे नाल परमेश्वर इंप्रैस हो जांदा। अज थानू पता नहीं प्रभु खुश किदां हुंदा है, थानू पता नहीं मेरा बाप खुश किदां हुंदा, बाप दे कोलों आशीष किदां लै लूंगे, प्रॉपर्टी किदां लै लूंगे, थानू पता नहीं तुहाडा बॉस किदां खुश हुंदा आ, तुसीं बॉस तों किदां सैलरी बधवा लूंगे, किदां प्रमोशन लै लूंगे, तुहाडे बॉस नू की चंगा लगदा, तुसीं की करी जा रहे हो? हालेलुया, बोलो हालेलुया। उसकी स्तुति होंगी है जो आप हालेलुया बोलते हैं। तो इसलिए प्रभु के मन को जानने की जरूरत है, प्रभु का मन की चाहता है। हालेलुया। जब उसके मन के अनुसार तुम करते हो, फिर वह मन के अनुसार वह मूँह मंगा वरदान भी दिता है। हालेलुया। कदों सुनूंगा? हुण सुन लो, ये तुहानूं मैं दस्सिया क्यों नहीं वह सुनता, क्योंकि थोड़े अधर्म के कामों के कारण। पाप छड्ड दो, कहो परमेश्वर मेरा शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर आ, इहनू खाली करो। अपनी ताकत ना नहीं छड़ना तुसी बीड़ी सिगरेट जो भी तुहाडी कमजोरी है, प्रभु मेरे उत्ते दया कर, अज तेरा दास ले हैंड करे, इस प्रेजेंस विच मैं तेरी आराधना करा, ये बंधन पाप दा मेरे तो टुट जाए और पवित्र आत्मा मेरे अंदर आओ। दीन होना परमेश्वर के सामने, नम्र बनना परमेश्वर के सामने, परमेश्वर मेरी जिंदगी दे विच आओ। हालेलुया। और लिखिया फिर जदों तुहाडी जिंदगी दे विच कदों कहिंदा करो तेरी प्रार्थना दा उत्तर आएगा, तब तू पुकारेगा, यहोवा उत्तर देगा, तू दुहाई देगा, हे परमेश्वर मैनू बचा, और मैं कहूंगा मैं यहां हूं, प्रकट हो जाऊंगा उदय तेरे सामने। जदि तू अंधेर करना, उंगली उठाना और दुष्ट बातें बोलना छोड़ दे। कदों आएगा थानू प्रार्थना उत्तर देन? जो तुसी अंधेर करना, उंगली उठाना लोगों उत्ते, दुष्ट बातें बोलना छोड़ दो। कई लोग अंधेर करते, अंधेर की हनेरे दे काम जिहड़े तुसी गुप्त विच करते हैं। मेरी पत्नी ना देख ले बीड़ी लाते हुए, मेरी पत्नी ना देख ले जर्दा लाते हुए, मेरा बॉस ना देख ले पैग लाते हुए, मेरे बॉस नू ना पता लग जाए। थानू ये नहीं पता कि परमेश्वर तो थानू हर रोज़ देखता आ, चाहे बंद कमरे से चल जाओ, चाहे उंचाई से चल जाओ, चाहे नेरे चल जाओ, चाहे गुफा च बढ़ जाओ, वो तो हर जगह मौजूद है। थोड़े अंदर परमेश्वर का डर नहीं आ, थोड़े इंसानों का डर आ। इहनू ना पता लग जाए, इहनू ना पता लग जाए, वो तो कुछ नहीं कर सकते, उन्होंने पता लग भी गया। पर सोचो वो तो शरीर से चपेड़ मार दोगे, नौकरी तो कढ़ दोगे, पर बाइबल विच लिखे उन्हां तो ना डरो जो शरीर नू कुछ कर सकते हैं, पर वो तो डरो जो शरीर और आत्मा नू नरक दे विच सुट सकता है। वो तो डरन दी लोड़ आ जिन्हें जाल देनी है पूरी आत्मा, जिहड़ी आत्मा नरक दे विच जलनी है, कोई मौत नहीं आनी। तुहाडे कोल परमेश्वर का डर नहीं आ, जिहड़े इंसान तुहाडे सामने तुहाडे कोल उहदा डर आ। हालेलुया। तो इसलिए इंसानों तो ना डरो, परमेश्वर तो डरो। पहला स्थान अपनी जिंदगी विच परमेश्वर नूं दो। हालेलुया। फिर कहिंदा जब तू मैनूं पुकारेगा मैं सुनांगा, कदों? जब तू अंधेर करना, ये दुष्ट काम छड्ड दूंगा जिहड़ियां तेरे अंदर कमियां आ। उंगली उठाना, लोग दोष लांदे आ, कदे किसे उंगली ना उठायो अज तों बाद। तू गलत पति कुछ भी है, चाहे तुसीं गलत है चाहे नहीं, की हो जाऊगा तुसीं सॉरी मंग लोगे। हालेलुया। तो इसलिए न्याय नूं खत्म करो। लिखा प्रेम दे नाल बहुत मसले हल हो जाते हैं, पर कई लोग प्रेम नहीं चाहते। लिखे अगर साढ़े अंदर प्रेम नहीं आ तो परमेश्वर को तुसी जाने नहीं, परमेश्वर को किसी ने नहीं देखा। बाइबल दे विच लिखे अगर असी आपस दे विच प्रेम रखते हैं, उंगली नहीं उठाने किसी उत्ते, लिखे परमेश्वर को किसी ने नहीं देखा। आपस अगर प्रेम रखते हैं, लिखे परमेश्वर उहदे उत्ते कहिंदा मैं अपने आप नूं प्रगट करांगा, फिर उहदे अंदर आ जाएगा परमेश्वर। अगर आपस च प्रेम रखते हैं, इस तों वड्डा वचन की चाहिए उहदी उपस्थिति नूं प्राप्त करने लई? अज तों बाद पूरी टीम सब जन एक दूजे नाल प्यार करांगे। हालेलुया। देखियो परमेश्वर की गहरी उपस्थिति थोड़े उत्ते उतरती, इन्नी प्रार्थना के विच उतरोगी तुसी रोटी खाना भूल जाओगे, रोटी ठंडी चाह ठंडी थोड़ी हो जाएगी, तुसी कहोगे मम्मी मैनू होर प्रार्थना कर लैण दे, मैं उहदी गहरी उपस्थिति च पहुँच गया हाँ। हालेलुया। आपस च प्रेम करो। जद तू अंधेर करना, हनेरे च पाप करना, लोगों तो छुपा के, परमेश्वर तो छुपा के, उंगली उठाना, किसी ते दोष लगाना और दुष्ट बातें बोलना छोड़ दे। दुष्ट गल्लां लोग बोलते हैं, ये तेनू ए गाला लगाते हैं, माँ भैन दियां गाला, पता नहीं की गंदियां गाला कढ़ दिंदे आ, बड़े शराप उन्हां उत्ते आंदे जिहड़े मूँह तों गाला कढ़दे आ। हालेलुया।
बोलन लगे तुसी देखते नहीं है, शब्द बोलन लगे तुसी देखते नहीं है। अगर दुष्ट बातें बोलना मुंह तो लेडीज खास करके कंट्रोल करो अपने जवान नू, किते भी जा रहे हो जेंट्स कंट्रोल करो अपनी जवान नू। जो तुम मखौलियां दी मंडली दे विच बैठने अन्य जातियां दे विच उठ जाओ जिथे परमेश्वर के खिलाफ गल हो रही है, परमेश्वर के वचन तो बाहर गल हो रही है। कई लोग सोचते हैं, मैंने एक कोई पूछ रहा पास्टर जी मैंने ना एक लड़की है जो भी मेरे फोन पर गल करती है ना एक गाला कट के गल करती है क्योंकि वो जितों कॉलेज पढ़ी है उत्थे उन्होंने करैक्टर इस तरह का सी। पर मैं कहनी मैंने इदा ना कटे अगर गाला कि पास जी मैंने वो सुननी चाहिए ज नहीं, मैं तेरे कन्न भी अपवित्र हो रहे हैं। बाइबल लिखा कन्ना द्वारा कला कन्ना की पवित्रता है, तू गाला सुन रही है तेरे सामने हो रही है उत्थे भी तू अपवित्र हो रहा, उतो हैडफोन लगा ला परे हो जा उन्हें कॉन्टैक्ट तो कर गल करनी है रिलेशन रखना तो मेरे सामने गाल नहीं कटनी होर मैं तेरे नाल हमेशा खले लो। इसे लिए दुष्ट बातें बोलना अगर तू छोड़ दे कहता फिर तद तू पुकारेगा कहना मैं जदों तू पुकारूंगा मैं खड़ा हो जाऊँगा तेरे सामने, दस तेन की चाहिए की मंगना चाहना की करा मैं तेरी जिंदगी दे। अगर तू अपने आप पवित्र रखे तो मैं अपने आप को तेरे उत्ते प्रगट करांगा हालेलुया तेरे अंदर आ जावांगा। शरीर हुण कित्थे रहिंदा अज परमेश्वर समझ गए अंदर तुहाडे शरीर पवित्र आत्मा का मंदिर है। अगर इस मंदिर में कोई फिर परमेश्वर अंदर ठहर गया ना अगर मंदिर में कोई बीमारी नाश करे दुष्ट आत्मा नाश करे परमेश्वर कहता मैं उसका नाश करांगा। तू चुप रह बस फिर उस बीमारी का मैं नाश करांगा, कितना मेरे इस मंदिर में कोई खराब कर दूंगा क्योंकि ये मैं वास करता मेरा आत्मा वास करता। पर लोगों के अंदर पाप के द्वारा की कर रहे दुष्ट आत्मा वास कर रहे हैं, ज्यादा परमेश्वर रहेगा या शैतान। अगर परमेश्वर चाहते हो पहला वे दीन होकर दुष्ट आत्मा तो छुटकारा पाओ वह आत्मा अंदर ठहरेगा। हालेलुया बोलो परमेश्वर मैं तेनों ही खोजांगा अज परमेश्वर अज पर अंधेर नहीं करांगा, कोई भी छुपा के तेरे तो पाप नहीं करांगा, कोई भी दुष्ट गल परमेश्वर नहीं बोलांगा, अज तो किसी के खिलाफ नहीं बोलांगा, किसी के खिलाफ उंगली नहीं उठावांगा। जिते मैं गलतियां कीता परमेश्वर मैनू माफ कर, मैं इस श्राप तो इस बंधना तो याद करो। अगर तुम कितने भी किसी दोष लगाया अज माफ करो, लेकिन आप अच्छे प्रेम करो तो परमेश्वर अपने आप को प्रगट करेगा। करो सब जन माफ करो उन्होंने, करो जिन्होंने दोष लगाया बोलो परमेश्वर आज तो बाद मैं उन्होंने जाके मिलांगा गले लगावांगा गले लगावांगी और अपनी गलती माफी मंगांगा। केवल अपनी प्रार्थना करना नहीं उहदे कोल भी जाके मेल मिलाप करना जरूरी है। बाइबल दे विच लिखिया जिहदे खिलाफ तुसीं दोष लगा रहे हो जिहदे नाल तुसीं लड़े हो झगड़े हो जिहदे खिलाफ तुसीं बोले हो न्याय कीता अपने शब्दां दे नाल उहनूं मिलना भी जरूरी है। उहनूं बोलो अज परमेश्वर मैं वायदा करदा चाहे मेरे मुश्किल है पर मैं उहदे कोल जाके सॉरी फील करांगा, अपने भरा को अपने बाप को अपनी माँ को अपने ब्रदर को सिस्टर को बॉस को सहेली को दोस्त को परमेश्वर मैं सॉरी फील करांगा, अपनी पत्नी को पति को अपने हथ उठा के प्रेयर करो पश्चाताप की प्रेयर करो कि तुहाडी डिलीवरेंस हो रही है सब तो वड्डी।